السلام علیکم ناظرین، پروگرام نیوز ٹاک میں اواں کے بھلیکار چوں تھا۔ ناظرین، اج 4 مارچ جو جہاڑو ہے، دنیا کے مختلف ملکن میں ان جہاڑے کے مختلف حوالن سے نمونن سے یاد کیا ویندو ہوندو، پر اساں وٹ 4 مارچ جو جہاڑو ہے وہ خاص طور تے شاگرد جگہ جدوجہد ہی ان کے حوالے سے ایکڑو تاریخی ڈیں ہے۔ ان جہاڑے تے 1967 میں جدیں پاکستان میں ون یونٹ لاگو ہو، سندھ کے شاگردن اسپیشلی سندھ یونیورسٹی کے شاگردن جگہ جدوجہد ہلائی، اور انہوں نے جو ریاستی جبر تھو، ان تشدد تھو، گرفتاریوں تھوں، ان کا پوئی اساں جو ایکڑو تاریخی ڈیں ہے۔ ہر ڈیں تے ان جہاڑے کے مختلف ہندن تے مختلف شہروں میں ملایا ویندو ہے۔ سو اج پانچ پروگرام میں اسی 4 مارچ جو 1967 جو ڈی ہو ان جو یادن کے بھی تازو کرداسی، گڈو گڈ ان وقت اسی دسوں پیا سال ڈیڑھ کا سجے پاکستان میں سندھ میں بھی ایکڑی شاگرد یونین کی بحالی کے حوالے سے ایکڑی موومنٹ ہلے پی۔ سندھ میں ان حوالے سے جو ہے قانون بھی منظور تھو ہے، پر اجا تھی ان عمل نہ پی تھے، یا جی بیا صوبہ ان میں ان پیشرفت ان حساب سے نہ پی تھے۔ تو شاگرد یونین چھو ضروری ہیں، انہوں جا سیاست تے کترا اثر پون تھا، یا شاگرد جکے ہیں وہ سماج کے کی متحد کرے سکن تھا۔ سو اج جہاڑے کے حوالے سے گال بول کرنا سی، اج ہی اساں کے نظر آیا تو کراچی آرٹس کونسل میں پروفیسر اعجاز احمد قریشی صاحب جو کتاب ہے خاص طور پہ 4 مارچ سندھ جی شاگرد جدوجہد جکا ہے ان کی محورتی تقریب بھی تھی، رونمائی بھی تھی، شاندار تقریب رہی وہ بھی۔ اج ہی اواں بدھائی ہلوں تو اسانے جکے پروگرام جا مہمان ہیں وہ بھی 4 مارچ والی جکا ہی جدوجہد ہے، ان جا 2 ہیرو ہیں، سائیں مسعود نورانی صاحب کے بھی تعارف جا محتاج نہ ہیں، نامیارا قانون دان ہیں، پروفیسر اعجاز احمد قریشی صاحب جکے بھی کہیں تعارف جا محتاج نہ ہیں، تعلیم کے حوالے سے، لا کے حوالے سے، یا جکے ادب کے حوالے سے ان کی خدمتوں ہیں وہ سارا جوگی ہیں۔ نورانی صاحب تمام گھڑی مہربانی اواں سان کے ٹائم نو، پروفیسر اعجاز احمد قریشی صاحب مہربانی، اواں دی تمام گھڑی مہربانی۔ اج دی کے حوالے سے بھی گڈو گڈ جو کون جو نو کتاب آیو ہے خاص طور پہ اجو کے ڈی کے حوالے سے ان کے حوالے سے بھی وہاں کے مبارک ہوجن۔ تو مسعود نورانی صاحب کا اسی جکرے گال بول جی شروعات کیوں، جی اساں انٹرو میں نوجوان کے بتایو تھی ان ڈی جا اساں جا ہیروز ہیں، کچھ بیا بھی اللہ تعالی ان کے وری جمار جو ہوئے ہیں، تو کھوڑ شاگرد اڑا ہیں جن کے، یا نوجوان اڑا ہیں جن کے شاید اج جے ڈی کے حوالے سے خبر نہ ہو، جس 1967 میں چھا تھیو ہو، کمشنر حیدرآباد کے ہٹائن تا جو کوئی معاملہ شروع تھیو، پو کتھے پہتو، ان کا پوئے جکے شاگرد اساں جا ابھری آیا ہوا، تھوڑو جکے اواں ان تے بریف کیو تھی ہو، کیڑو ماحول ہو، کیے یہ تحریک جنم ورتو، کیے ان تحریک تے دی نوجوان کی خبر پہ پو پان فردر ان تے گلائیں گا سی۔ 4 مارچ کاغ میں 4 مارچ 1970 دسمبر 15 تاریخ تے اساں جی یونین میں آؤں انجینئرنگ کالج میں پڑھا ہوا سو تھی آؤں مجھے پیتا تو یونین تھی ہوں کالج جو ان میں اصا بیٹھاسوں میں جنرل سیکرٹری چونڈی آئس مجھے پیتا تو وہ تھی آئے وہ پریزیڈنٹ ان ہی دور میں وی یونی سندھ یونیورسٹی میں یوسف لغاری پریزیڈنٹ چونڈی آیا ان اگ میں تھوڑا ماحول یہ تھی ویو تو 64-63 کے دور میں انجینئرنگ کالج کھلو ہو سندھ یونیورسٹی کے انڈر میں ہی ہو ایفلیٹیڈ ان سے ہو، پر ان میں جگہ پالیسی جگہ ایڈمیشن جی تھی ان میں رکھوں تو رورل ایریاز کی کوٹا رکھوں جن کے کرے تہذیبان جو جگہ تعلیمی سہولتوں شہر میں گوٹھن میں کون ہو نٹ شہر میں کون ہونے کر تو پوتے وہ شاگرد جو رورل ایریاز جا ان کے ایڈو چانسز کو ڈیولپ تھے وہ موقع نہ ملو تے کرے ان کے ودی کا پریفرنس دین لا یا کوٹا جن کے کرے چھا تھیو تے جی 50% وارو وہ بھی کھجی آیا تے الہی سارا گوٹھن ماں ان جا جے رورل ایریا جا شاگرد سی ایچ ای داخل جا انجینئرنگ کالج میں تو مانا ایکڑو ماحول سندھن سندھی چھوکرا الہی اچھی تھی شہر جا گھٹ سندھی الہی تھیا تو ان سے وڈو اعتراض تھو مہم ہلن شروع تھی وئی ہوئی جو بھی سندھی شاگرد ان کے سجی یہ خبر ہوئی احساس ایکڑو قومی قسم جو تو وہ ان میں ڈیولپ تھو ان وچ میں مجیب سے گھر صلاح کرے جو فنکشن تھا کہیں جو انوگورل ان میں سندھی شام تھا ملائیں یہ اصا کے وہ سجو سندھی شام میں اسی شیخ ایاز کے تھا گھرائیں مجھے دوست ہوں رشید کھرل وہ بعد میں ہوم سیکرٹری تھی پیپلز پارٹی کے دور میں وہ بڑو کانفرنس ہو نسیم
नसीम खर जो कहानीकार उनजो भाव नंढो तंहिं चयो त यार मां जनरल सेक्रेटरी वटि ला कल जो उते मां इनवाइट कयो शेख अयाज़ खे उन खां बंदिश पइजी वई कोन ॼणा हाणे मुंहिंजो अरमान आहे तूं यार उनखे घुराए ऐं सिंधी शाम कयूं पोइ ख़ैरु इहो थियो उन सिंधी शाम में रसूबश पली जंहिंखे इनवाइट मूं कयो एज़ मेन स्पीकर सिंधी जोधा जे टॉपिक सिंधी जोधा त उन में सिंधी जोधनि में जो तमामु अॻिते हली वियो ऐं उन में वञी राजा ॾाहिर इन क़िस्म निकिता ऐं उहो हिकिड़ो चार्ज माहौल उन में ज़बरदस्त जी अलाना साहिबु असांजो प्रोफेसर सिंधालाजी जो उहो हेॾा वॾो उहो चीफ गेस्ट उन एग्री कयो को माण्हू मूंखे न मिले जंहिंखे आउं चीफ गेस्ट कयां एवरी बॉडी वॉज़ फ्रेटेंड अहिड़ो टेरर माहौल मार्शल लॉ ऐं अयूब खान जो आमिरत जो दौरु जंहिंमें माण्हू ॻाल्हाए न पिए सघियो उन में हीअ सिंधी शाम करण जोधनि जा ॾींहं पिया मल्हाए सिंधी शाम हली थी वई ऐं उन ॾाढो ज़बरदस्त उनजो असरु थियो ऐं इन विच में भुट्टे साहिब जा बि छाकाणि 66 ऐं 67 में भुट्टे साहिब सां थोरी इनजी पाण में थी वई अयूब खान सां जहिड़ो थी पियो ऐं उहो आयो हिते मैदान ते उन में हसन अली अब्दुरहमान खे अपॉइंट थी आयो वाइस चांसलर उहो थोरो पूरो पीपल्स पार्टी बि हो पूरो भुट्टो पियो भुट्टो सां गॾु कमु कयो हुन लॉ कॉलेज में हिते एज़ ए लेक्चरर ऐं हू हुनजो प्रिंसिपल हो त हुनजा वास्ता हुआ इन विच में मसरूर हसन ख़ान कमिश्नर अची वियो हैदराबाद हाणे का पॉलिसी सेट थी आहे उन पॉलिसी में हुनजो जेको रवैयो हो मसरूर जो उहो पूरो मुआजिर हो हुन में हिकु शागिर्दु हो ताहिर हुसैन उहो जनरल सेक्रेटरी रही चुको हो सिंध यूनियन जो उन कापी जो मसरो थी पियो उन में पकड़ियो कापीअ में उनखे रस्ती केर करण जो आहे तंहिं ते मसरूर हसन खे हसन अली खे चयो त हिनखे न कर रस्ती केर उन ते हिन जो ज़िद थियो उनखां पोइ कामिल राजपर मेडिकल कॉलेज में पढ़ंदो हो उन ज़माने में अञा टे टे साल में हो उनजो वरी हुन सां जहिड़ो थी पियो उन साॻी सिंधी हिन मसइले ते उन सिंधी छोकिरनि खे थोरो माना कर्नल अजीब हूंदो हुननि जो प्रिंसिपल उहो वरी उते उनखे बि कमिश्नर सपोर्ट कई त हिकिड़ो अहिड़ो माहौल ठही वियो हिकिड़ो माहौल ठही वियो उन में जहिड़ो थी वियो कमिश्नर खे हटायो उनखे पोइ कमिश्नर उनखे आख़िर में अल्टीमेटली मूसा जनरल मूसा हुजे गवर्नर उन पोइ हुनखे हटायो जंहिं ते असां हिनखे तमामु सख़्तु वरितोसीं असां पंहिंजी शिकस्त सम्झी त असां सिंधी क़ौम में न विधो आहे असीं तमामु रिएक्शन असां सख़्तु कयो उनखां पोइ प्रोसेशन शुरू थिया ऐं थियो सॼे शहर में इन में मां हिकिड़ो अर्ज़ु करणु चाहियां त माण्हू ॾाढियूं ग़लति फ़हमियूं फहिरायूं आहिनि त हीउ रुगो ब्यूरोक्रेसी जो ब्यूरोक्रेट सां झगड़ो हो ईअं न हो मां तव्हांखे अर्ज़ु कयो त बैकग्राउंड तव्हांखे ॿुधायो त सिंधी शाम थी हुई सॼो माहौल चार्ज हो जी एम सैद सभिनी खामोश तहरीक पई हली किताब पिया लिखिया नई सिंध लाइ जदोजहद नओं रतु न अलाए छा छा हिकिड़ा किताब अची चुका हुआ सिंधियत बि संगत में हुई शाइर शेख अयाज़ मैदान ते अची चुको हो सॼो हिकिड़ो चार्ज माहौल हो उन में जॾहिं वाकियो थियो त पोइ टर्न खाधो जॾहिं असां बसुनि में जुलूस कढियासीं त हिकिड़ो नारो रेस थियो जीए सिंध जो थियो त जवाबु आयो सदा जीए इहो नारो पोइ सही कीअं था चओ त तव्हां क़ौमी तहरीक कान हुई मुंहिंजो पोइ हलियो किसो ऐं हिन में वॾो जहिड़ो थी पियो कमिश्नर सां असांजूं टॉक्स हलियूं जूस लॻारी बींग प्रेसिडेंट हो यूनिवर्सिटी जो आउं सेकंड साईं जो बि यादि शामिल कयूं वरी पोइ पाण डेटे में साईं प्रोफेसर साहिब अवां जो बि इंसान ज़ाहिर तरीक़े आहे शुरू थी वियो साईं हुन जो हिकिड़ो पूरो पस मंज़र ॿुधाए त कीअं शाम मल्हाई वई जोधन जा ज़िक्र थिया ॿियो टियों उतां खां पोइ मामला वधी पोइ वरी हिनखे रंग ॾिनो थियो हिकु ब्यूरोक्रेसी जेको जहिड़ो साहिकियत में इहो त ब्यूरोक्रेसी जहिड़ो कोन हो इहो हसन अली साहिबु हिकिड़ो पढ़ियलु लिखियलु माण्हू बैरिस्टर हो वकील हो ऐं सिंध यूनिवर्सिटीअ खे तमामु सुठे नमूने हलाइण जी कोशिशि कई मसरूर हसन ख़ान सी एस पी तॾहिं उन ज़माने में अयूब ख़ान हिकिड़ो डिक्टेटर हो मलिक अमीर अहमद ख़ान या जनरल मूसा इन्हनि चाहियो पिए त जेके यूनिवर्सिटियूं आहिनि से इन सी एस पी ऑफिसर जे ज़रिए हलनि सो मसरूर बींग अ मेंबर ऑफ सिंडिकेट उन इंटरफेयर करण जी कोशिशि ॾाढी कई त यूनिवर्सिटी जीअं मां चवां छो त थोरो मुहाजिर शागिर्द ॿिया घणा सिंधी घटि आहे पोइ आहिस्ते आहिस्ते वधिया सतनि में असां पंहिंजे नाज़रीन खे ॿुधाईंदा आहियूं त इहे घणियूं यादूं अवांजो हिन किताब में वेंदियूं साईं जो नओं किताब बि आयो आहे उहो बि जेके असीं अॼु ॾेखारियूं जंहिंजी अॼु आर्ट्स कौंसल में रोनमाई बि थी आहे हीउ उहो किताबु आहे ऐं हीउ त मुख़्तसिर पंहिंजो टाइम हूंदो मुख़्तसिर प्रोग्राम हूंदो वधीक जेके दोस्त हिन ॾींहं खे सम्झनि चार मार्च जे हवाले सां पहिरियां बि अवांजो हिकिड़ो किताबु आहे हिकु नंढो किताबु आहे हीउ वरी ॿियो आहे हिनखे वधाए करे अञा हा डिटेल्स तमामु घणा दोस्तनि खे गुज़ारिश आहे त पढ़नि
सही तहरीक हली हसन मसरूर हसन अली साहब चुनाव में इंटरफेरेंस न कस मेरिट से सिंधी उस्ताद अच्छा शुरू थे शागिर्द जड़ो थो चाँ जो चौथी मार्च जो डी आयो ये साई जो कमिश्नर से गाल नाकाम थियन असा उत बसन के बिहारे पे बराज से बिहारने की कोशिश कई पर कें बुधा को शरीफ कादी साहब एस पी दादू बाबा इतने छोकरा टपा दींदा दरिया में मरंदा और जिते हे राजपूतान अस्पताल उत वी अस कुटूँ सुठे नमूने कुटूँ पुलिस जो है ब सौ सत्त शागिर्द सेंट्रल जेल में रात जो अठे बजे का यारह बजे वाड़ियों वही अस उन ये तहरीक वी वही बोली तहरीक अची वही वन अची वो ही मुसलसल यूसुफ लगारी यूसुफ टालपुर मसूद नूरानी मुजीब पीरजादो बया घा अड़ा शागिर्द कामिल राजपुर सुलेमान शेखमणा तो वन तीन किस्सो हलो रो तया खान वन के अयूब ट्रोल न पे चाहिए सो इन तहरीक की अहमियत वही है स्ट्रगल हो सिंधी शागिर्द टुटन तहरीक जो उनमें जाहिर वो तमाम मे स्पेशली चार्ज प्रेशर बिल्डअप सारी सिंध उथी पी न न्याणियों थी पयूँ छोक थी पे अख्तर बलोच अदी जो रियाज में साई जन की घरवारी आ ये बई बाकायदे बुखड़ताल से वेठियं इन जेल में मार्शल लॉ के केस हली सजाऊँ मिली तो उ न्याणियों शागिर्द सजी सिंध में हंगामो एडो थो जो हुकूमत मजबूर थी वह अयूब खान के पावर छड़नो पी वो यहा खान वरी पावर में आयो उन करे जो आयो तो यह वही कल्मिनेशन जो चवंदा पा एंड थो इन तहरीक जो हजारे शागिर्द वही वन टोड़ण का ती ग अच्छा जी सही प्रोफेसर साहब बुधान पी उन यो सवाल कियो तो जाहिर है कुछ मानू जिनके ब्यूरोक्रेसी रंग दिनों पर उन अवाम भी बुधा लिख भी हुआ तो ये को पर उन वही जैसे असं ऐसा तो वन जो खात्मो थे तो जाहिर है ही जो शागिर्द मूवमेंट हुई एकड़ी उत्ती कड़े भी मामले पर वन के खात्मे में भी तो उनको वो किरदार अर्ज कर जे एम सेठ साहब अग में ही तहरीक हलई पे वहाँ राइब थी हुई हैदरबेग जत हुई मैदान से हो गुलाम लगारी हो कादी फैज मोहम्मद हो उन शागिर्द रहनुमा हो कादी फजल हक साहब उन्हें जबरदस्त कम कया हुआ सजो माहौल तमाम इलेक्ट्रिफाइड ऑलरेडी हो उनमें ही वाक्य तो उन्होंने मर्ज कर शेख हयात उन मेडे असो सिंध जो यो है भली जो चे तो इन किताब में चे तो पंजवी साल इन वाक्य के कर असि सिंध की तहरीक पंजी साल अग में टुप अगत टुप दिनों या थी गाल पर में बी गाल हुई तो एक छोकर ये ब सौ सत्त बया वरी हयाँ पंफलेट केस में वो पंफलेट सिंध यूनिवर्सिटी में बिच उनमें पंद्रह जणा जैमें मुझे भाव अनवर उनके वी पंद्रह जणा उ इलाही अरसों जेल में हुआ वहाँ गाल हली पे अखबार में इन में आज़ाद के वगैरह तो जी जी वन वरी लाला कादर लाला अब्दुल लाला कादर अस जमायतू ठाई तू अस जमायतू ठाई तू जैमें साई जीम सिद्ध मुख्य एस एस को ठाए सिंध स्टूडेंट कल्चर ऑर्गनाइजेशन वहाँ ठाई तू आयो हो अब्दुल ही पली जो हो खलील बचाणी हो यूसुफ लगारी हो लगारी रिटायर कर पर अस वह तहरीकू इलाही फेडरेशन शागिर्द यूनियन के अलावा हलूँ लाला कादर वो कमाल वोटर्स लिस्ट छपजी वह उर्दू में चई तो बाबा यहाँ वोटर्स लिस्ट सिंधी में थी वेही रही बुखड़ताल वेही जो रो तो सजी सिंध वेही रही उन् वही बम्भट बारे छा उन कंट्रोल का को रही कंट्रोल का जया खान मजबूर थी पो वन टोड़ी या उत्तर में ऐलान कई वन टूट उन अग में एक ढी अग में भुट्टे साहब स्टेटमेंट एक ढी अग में लाहौर में भुट्टे साहब त मुख्य बयान वन दियाँ को पंजाब से गद्दारी नो कर सकता पंजाब से गद्दारी न कस क्लियरली खात्मो माना नजर पंजाब की गद्दारी पंजाब से गद्दारी न कस पंजाब की मुफा से गद्दारी न कस ओपनली चई खुद चई ओपनली चवा तो वो उन प्रोग्राम में जगह शाम थी उनमें ही आवाज नहीं मुझे शाम ना वो नेक्स्ट ईयर चंगने पीपल्स पार्टी तहरीक शुरू थी वही वो
वापते असान जी गडो गड भी हली भुट्टे साहब जी तेरी वरी एकड़ो री अग में पो वरी उन बयान ने तो टोड़ियो या हां जने यो थे तो बयान उन बने टोड़ियो बने बेरी टूटियो सही तो सर ही सब तारीखी गालियो जके साईं दन त अवां पने किताब में जिक्र मुख्तसर बुधाय सको तो केड़न केड़न शयन के मा वधी कोट कयो है सा एकड़ी गाल माने साईं कंटिन्यू ता है भुट्टे साहब री गाली अभी सही आ त पछाड़ी त सा मिंतू कयो त साईं वन्यू के खिलाफ ता बयान दियो हन जो मान न दीदस आखिरी डीजन ऐलान थे ते ही बाकी चौथी मार्च जदोजहद सपोर्ट कई इन में इन गाल हकीकत कजे उन यादगार ठाण भी चाहो पे पर शागिर्द न दिनों हाँ इन किताब में सही असूँ हि किताब सहेड़ो जो तो हीरोज हुआ उन्हें मजमून मसूदुरानी साहब जो यूसुफ लगारी जो बेन जहाँ तमाम रिसुरश पलिए की कहानी चौथी मार्च से आम तरीन वह इन में आए शेख अयाज जो मजमून आ आरिसर जो मजमून है गुलशन लगारी मुश्त तो जो इन कें अस डो अहमद खान मलकानी हर जिले में मूँ इन में मजमून कया तो वो जो जिन उत तहरीक हली तो वो असो नौजवान असल शायद ही है तारीख बिल्कुल अस तारीख के सहड़ तमाम घट पी थी चलो अस ब्रेक वी वो वैसे ब्रेक वा प्रोफेसर साहब जी वही एक खसूसियत है तो तारीखी दस्तावेज सहेड़े वन सिंध हो कराची जो केस हो तारीखी किताब हे भी तारीखी किताब है नौजवान के स्पेशली जिनके तारीख से दिलचस्पी आ जरूर पढ़ने खपे वा मुख्तसर ब्रेक उनसे अज के हाड़े से गाल बोल कंदी जी ना जी ब्रेक का पे एक बीहर अवं भलीकार चूं था चार मार्च के दिहाड़े से असं गलूँ पा चार मार्च जहाँ हीरोज के गडन सो सर जी अव बुधा पे तो यूनियन भी होंदी हुई उन दौर में शागिर्दन जो फेडरेशन भी होंदी हुई ढा शागिर्द एक एक्टिव हुआ तो अस वही ये थो मुझे ख्याल में ज़ियाउल हक के दौर में शागिर्द यूनियन बी काफ़ी यूनियन जो उन्होंने बैन पे तो हाँ सजे मुल्क में यो वो फेज मेले में जो कुछ थो उन वही मूवमेंट जुड़ी आ शागिर्द यूनियन बहाल कर तो इन की इंपॉर्टेंस केतरी है कें पे ऐसो जो बैन थोड़ा लॉस केतो थ नुकसान से जगह बैन बैन सदा ही नुकसान कहती है बैन जो असल हकीकत उनके ढकी या सप्रेस कहती है भले लीडरशिप अच्छे शागिद में उनके खबर पे दुनिया में कें कम कब अगत जैसे पॉलिटिक्स में हेठी लेवल से अचन था यह एक ट्रेनिंग है इन के अलावा जो एक्चुअल मसला शागिद जो थन्दा पर हाँ तो किसो वी वो है तुम तो पाकिस्तान तहरी में तहरीक में भी शागिर्द गड हुआ शागिर्द की जमायतों गड हुई न यो चवन शागिर्द के सियासत से परे रहने घुर्जे आवने से मुतफिक ना है या चवन था ओवर एक्टिव ना क्या यूनिवर्सिटी में माहौल खराब थे अजीब जवाब जाना है पंजन कुछ त जके मखसूस एकड़ी तंजीमू आहन उए त सरगर्म तरहन थियो सदा लिमिटेड अंदाज में करे सके तो असा जो जो शागिर्द हुआ वो तान सुद यूसुफ लगारी फर्स्ट क्लास फर्स्ट आयो हजार यूसुफ तालपुर फर्स्ट क्लास फर्स्ट आयो अस पास सुठी तरीके से पास थी सभी जो शागिर्द हुआ पढ़ा हुआस पढ़ने का इतने वो कुछ थो जै मैनेज किया कुछ अड़े तरीके से गाल जैमें शागिर्दन के पढ़ाई का थोड़ा परे रख वरी असलो आयो असलो आयो उनमें का गड़बड़ हुई जगह सुठी शै कान थी यूनिवर्सिटी में असलो आयो असले का वो कापी कल्चर तमाम वध्यो असले के दौर से कापी थी हुई स्टूडेंट किरी पा ते बेहतर यो है जो इनके लीगलाइज किया तो वे तो ये सूरत हाल नी मू जो असले खान की का जरूरत कान् यूनियन है इलेक्टेड है बजा उन सुठे तरीके से कम थी लगे तो मैं फेवर में आया भले उनके यूनियन के लीगलाइज कर आंदो वे भले चूंड थे गरमा गरमी थे सियासी हलचल हले फ्यूचर का लीडर प्रोफेसर साहब जो पैदा करना शागिर्द यूनियन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है और समझा तो सही यूनियन तमाम जरूरी है अस जै दौरे में हुआसूँ अस याद है अस ये पांच छह साल यूनियन पे हल तो उन यूनियन के करो सजो शागिर्द हो वो गजन या मसला भी हल थन्दा अच्छा यो दौर अस जैमें असि पढ़ाई जो साई कापी कल्चर को अस पढ़ा रात भी मूँ चंदा पाड़ू आन ही नौक डिग्री क्यों नौकर मिली तो यूनियन के करे जेके मसला हूँ वो हल था शागिर्द सुठे नमूने से सियासी थोड़े समाजी इन तो रुगो सियासी को नारेबाजी न होंगी उनमें यूनियन में जी अस सिंधी शाम हुई मिसाल या तहरीक हुई तो यूनियन या अस इंटरनेशनल हॉस्टल में एक शाम मलाईसूँ सिंधी शाम शेख अयाज भी आयो सब
तो यूनियन की जी अहमियत है सारी दुनिया है वाले ऐसो ना ये रुगो पाकिस्तान या अड़ा मुल्क पाड़ेसरी मुल्क में भी असट यूनियनू आन सारी दुनिया में तो यूनियन की जी अहमियत है और समझा तो इकड़ी तमाम जरूरी है शागिर्द के आज़ाद छोड़ो शागिर्द पढ़े मेहनत करे उनके मोटिवेट कर मोबिलाइज कर यूनियन योड़ो सोर्स है ऑफ मोबिलाइजिंग द स्टूडेंट्स टू कम फॉरवर्ड फॉर द बेटरमेंट ऑफ एजुकेशन एंड गेटिंग द इशू रिजॉल्व्ड पर ही जो असो तासुर दिनों वो उनका तालीम भी खराब थी तशद जहाँ वाकया भी थिया जी उन्होंने डॉक्टर याज शेख की किताब की मोहरत थी रजा रबानी साहब ऐसा सुनो मखसूस मजहबी तंजीमू खी अच्छा छोकरा अज भी एक्टिव है तशद जहाँ वाकया ऐसो तो वध का वध केर पो करे उनके जवाब जानाए तहां बैन कर पर उ वरी भी एक्टिव दौर में जमीयत तुलबा इस्लाम होंगी उन्होंने कम यो हों तो नफरत फैलना आई वो पंफलेट लिखी उर्दू में सिंधी में पुड़ो हाँ सिंधी जो जोर आ तो उन्होंने कर असाज दौर में को तशद को यो तमाम देर से भुट्टे साहब हुकूमत अचने का देर देर से अड़ा वाकया थे जरूर तो असलियो इस्तेमाल थो न तो जीएसएन सारी तहरीक पली जो जी एम सी बज में सुफिया सिंध जी एम सर जे प्रोग्राम पली साहब जो प्रोग्राम साई किथे तशद हो अस पिस्तौली को दिठो जिंदगी में ये बिल्कुल गलत गालियों हिंसर वो ऐसो ना वो तो मुआशरे की तब्दीली अचे पी खुद मुआशरो पुठिया पो तो वे छो उन न हुकूमत पी सीरियस है न अस मू लीडर जो तेरे यो यूनियन इल्ज़ाम हण हाँ औरत मार्च थे पो उन इल्ज़ाम पे लगन हाँ मौलवी खुद उन वही सपोर्ट पा कन हाँ कल जो हलीम आदिल जड़ो मू नंढे मू मान समझा वो भी इल्ज़ाम हाँ तो यो भला औरत के हक मिले तो इन में कड़ी गाल ऑर्गनइज थे बेसिकली यूनियन की मना है टू ऑर्गनइज द स्टूडेंट्स इन द यूनिवर्सिटी टू कैरी ऑन देयर बेस्ट वेज फॉर द एकेडमिक्स यो मुझी गुजारिश पर इतने भी असो जो भी थे तो जी साई हाँ जाहिर मार्च है जाहिर अठ मार्च से सखर में प्रोग्राम भी थियणो है तो माना उत हर किस्म की कोशिश पी थे इवन ट्रेड यूनियंस खत्म थी या जो उन समय तो खोड़ सारा उन्दी चो तो बैन जो भी होंगे वो मसला पैदा कह असल कंके यो खौफ आ जो औरतू भी मुतहद न थन मार्च न कन उन्होंने मुख्तलिफ इल्ज़ाम शागिर्द भी कर न थन यो खौफ कंके छो वो ही पे जो मुल्क के डिवाइड एंड रूल जो पॉलिसी अंग्रेजन की हुई वह कंटिन्यू हालांकि जरूरत कान् वो तो मास्टर्स हुआ तहां तो सागया वही सूबा वही एस्टेब्लिशमेंट असी पर समझो तो ये साग डिवीजन तुम ऐसो तो कराची में एम क्यू एम पीपल्स पार्टी अना हल पो तुझा हर पार्टी में डिवीजन हर पार्टी में ग्रुप हैं वो जड़ो पे हल वो सज कवतू कें सही तरीके से हलन घुर्जन सही सिमत में हलन घुर्जन मसला हल करुर्ज उ थे ही कन पी मसला पैं जगह बदला वन एस्टेब्लिशमेंट ताकतवर थी वे तुम ऐसो गाल तो क्या तो असि जमान में जो तहरीक हली उनमें प्रॉब्लम हुआ मिसाल तौर लैंड्स अस न रही अस रिसोर्स पे खड़ लगा हुआ असि जॉब्स जो अस फेडरल गवर्नमेंट में पर इतना जो असो जॉब्स सूबे वारियों उ खड़ी वा तो पट्टे वाला उतना अपॉइंट थन्दा हुआ मैनेजमेंट मसलो हज़ार मील परे हुकूमत उनमें असो वो पट्टे वाले की ट्रांसफर के ला बेचारे उतरे वो पवन तो ट्रांसफर रोको तो इला बया मसला पानी असो प्रॉब्लम पानी असो खी वो पानी चोरी थी वो कैनाल बया अटिया पा खुलन क्या हजारे पर हिंसर तो जी मसला पा बीड़ा थी वह माना वो चवे अस पे ब्लेम कदी वन यूनिट है तरह सिंध की हकतलफी थे पी पर उनके खात्मे का मुसलसल मुख्तलिफ़ी वन यूनिट खराब सूरत हाल है वन यूनिट टुटी वही चीका परो फायद अस चौथी मार्च वाक्य जो या जी साथी अर्ज कर तो पॉलिटिशियंस हुआ ये को कोई को हुआ एम पी एम एल तो भजी वो तो एक असा को सिवाय नजमुद्दीन सिरेवाल के बो मटियारी उमदाद शाह से मुख्य नालो विसरी अब्दुल हमीद जतोई अब्दुल जम जतोई ये कम आया असा के बया तो असा मिलन ला तैयार को हों मिला हुआ तो ढिजी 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 मस मिला हुआ वे जोर मुसल तो इन खौफारो माहौल जो हिंसर जो माहौल है वो असो मिसाल तौर हाँ असो पानी जो मसलो ढो अक्यूट थी वो
पॉपुलेशन इन्फ्लेक्शन हिननि अहिड़ी करे छॾी आहे जीअं बि मां सॼी दुनिया खोले छॾियो अथनि बॉडर्स बॉडर खुलिया पिया आहिनि पिया अचनि उतां सूबनि मां बचनि पिया ॿाहिरां बचनि पिया को अंत हिसाब कोन्हे रिसोर्सिस असांजा घटि आहिनि करप्शन एॾी करप्शन आहे लाइ वटि पिया खाइनि पिया खाइनि पिया खाइनि को पुछण वारो को देर इज़ नो डेवलपमेंट वर्क देर इज़ नो वट असांजूं ज़मीनूं वियूं उहे मलिक रियाज़ पिया अचनि ॿिया पिया अचनि की हू आर दे ऐं केरु वेठो सॼो किसो करे त मसला वधंदा सॼे मामले में सम्झो पियो त वरी शागिर्दनि खे मुतहिद थियण जी इहा हिकिड़ी जेकॾहिं पॉलिटिकल पार्टियूं पंहिंजो रोल प्ले न पियूं कनि त समाज मां इहो वॾो हिकिड़ो पोटेंशियल आहे हिकिड़ो त उहो इहो अॻिते अची सघे थो मां तव्हांखे अर्ज़ु कयां त पीपल्स पार्टी आहे हिकिड़ो फोर्स ऑर्गनाइज़ आहे पार्टी त आहे सही सॼे पाकिस्तान में आहे हींअर खणी हुन वञा या सियासी हाणे अगरि सही सियासत न कंदा त पोइ धको खाईंदा न आहे सॼो सॼो गेम आहे त पॉलिटिकल पाण कीअं थो गेम करे उहा हिननि सही न खेॾी आहे जंहिं करे हुतां हुननि जो टुटी पियो असर मर्कज़ मां हाणे सिंध में त आहे ऑर्गनाइज़ आहिनि न हिननि खे अञा वक़्तु आहे शायदि कुझु अर्से खां पोइ वक़्तु न रहनि हिननि खे पंहिंजो लाइन सिधी करणु घुरिजनि अञा पोटेंशियल्स हिननि में आहिनि ऐं पंहिंजी पंहिंजा आहिनि असांजा पंहिंजा आहिनि हाणे पंहिंजा आहिनि त पोइ पंहिंजनि लाइ कमु कयो न सही तव्हां सिर्फ़ु पाण जी ज़ात लाइ कमु कीअं था कयो पंहिंजनि लाइ कयो सिर्फ़ु हिकिड़ो ग्रुप ठाहे वेठा आहियो उनखे वेठा पेट्रोनाइज़ कयो बाक़ी ख़लक ख़ुदा जी वेठी बुखूं मरे ॻोठनि जी तव्हां हालति ॾिठी आहे ॻोठनि जे माण्हुनि जी हालति ॾिठी अथव त उहा उन्हनि ध्यानु ॾियनि त ॾाढो कामयाबु वञी सघनि था दे कैन रूल फॉर 50 years जेकॾहिं सही लाइन रखनि न त पोइ मां ॾिसां पियो हाणे एंड बि थियनि हिननि जी हिते बि आहिनि त अवां बि ईअं लॻे पियो प्रोफेसर साहब त सूरत हाल वञण खां वधीक ख़राबु थी आहे या इन्हनि 50 सालनि में बहितर थियण हाणे 20 में 50 years पूरा पिया थियनि वञण जे ख़ात्मे जा हक़ीक़त में ॾिसजे ॿई पासा आहिनि साईं पिया ॻाल्हि मां बि कयां थो त हिकिड़ो पासो रोशन ख़्याल बि आहे रोशन पासो बि आहे त कुझु न कुझु असांजी तरक़ी मुख़्तलिफ़ दौरनि में थोरो थींदी रही आहे कुझु इवाद जीअं पुठियां वञूं पिया पाकिस्तान जॾहिं ठहियो न थोरो मार्गो पुठियां थो वञा 47 में उन ॾींहं खां वठी सिंध सां वेधनि हिकिड़ो त सहप न सिंधी माण्हू लाइ सहप बिल्कुलु न लियाकत अली ख़ान असांखे चए त साईं तव्हां गॾु हकलींदड़ क़ौम आहियो इहो रेफरेंस मौजूदु अथव मां प्रूव करे ॾींदुसि तव्हांखे किताब में पंहिंजे में मूं उन करे कराची ते किताबु लिखियो वञूर ते लिखियो डॉक्यूमेंट तारीख़ खणी आयसि उन में सहब कान्हे वरी विच में आया फ़ौजी राज अयूब ख़ान 10 साल याया ख़ान 3 साल वरी साईं आयो जनरल ज़ियाउल हक 10-11 साल वरी आयो मुशरफ 10 साल त जेके 40 हीअ जेको 70 वरियनि मां 40 वरिया त रुगो हुननि फ़ौजियुनि ऐं उन्हनि हुननि खे सिंधियुनि खे रुगो ॾिस सॼे पाकिस्तान में यूनियनूं बंदि माण्हू बंदि औरतूं बंदि ज़ियाल चवंदो त पाकिस्तान इस्लाम का कला आहे इहो किलो बि चवंदो कला माना जेके मां ऐं वध में वधि माण्हू सिंध में सेटल कयो क्रिकेटर वारे खे बि सिंध में ॾियो हॉकी वारे खे बि सिंध में ज़मीन ॾियो त इन ख़्याल खां असांजूं इहे जेके हालतूं आहिनि या पाणी मुंहिंजे ख़्याल में अञा असांखे हिकिड़ी चौथी मार्च जिदो अची ॿी ज़रूरत आहे ज़रूरत आहे इन में असांजो जेको नंढा नंढा ग्रुप आहिनि पार्टियूं आहिनि उन्हनि बि कुझु पंहिंजो कमु कयो आहे छो त कंहिंजी ॻाल्हि विञाइजे बि न पर ओवरऑल जेका हू तारीख़ जो उभारो जेको हज़ारे लखे शागिर्द रोड ते निकिरींदा रोज़ानो हैदराबाद ॿरंदी दादू ॿरंदो हो लाड़काणो ॿरंदो हो उहो अहिड़े क़िस्म जी मूवमेंट असांखे अॼु शागिर्दनि में उहो करंट वांगुरु नज़र अचे थो करंट आहे उनखे ऑर्गनाइज़ करिणो आहे सही जेको पीपल्स पार्टी जीअं साईं चयो त उहो करे सघे थी कराची में उन्हनि खे वठी अचिजे सिंधी माण्हू खे वठी अचिजे शागिर्द खे वठी उन लाइ वॾा तालीमी अदारा तयारु कजनि उन्हनि खे पढ़ाइजे ऐं उन्हनि खे मोटिवेशन कजे ऐं सम्झां थो त शागिर्द जॾहिं तयारु थी वियो ऐं उन में उहो इल्मु अची वियो ऐं कपल्ड विथ पीपल लाइक नूरानी यूसुफ लगारी मुजीब पीरज़ादो सुलेमान शेख जिन तनज़ीमूं ठाहियूं कामिल अजमेर काज़ी फज़ल फज़ला कुरेशी त अहिड़े क़िस्म जा माण्हू ईंदा त आउं सम्झां थो त वी विल बी एबल टू अचीव सम गुड रिज़ल्ट ऐं इते असां इहो पिया सघूं त इहा ज़ाहिर कंहिंजे ख़िलाफ़ु कोन हूंदी न स्टेट जे ख़िलाफ़ु राइट्स जे ख़िलाफ़ु ऐं जेकॾहिं माण्हुनि खे राइट मिलंदा त हीअ मुल्क ज़ाहिर माण्हू ख़ुशहालु थी अलाए छो कुझु माण्हुनि खे लॻंदो आहे त हीअ जेकॾहिं मुतहिद थियनि पिया शायदि को असांजे न को असां चयूं इस्टेब्लिशमेंट खे पाण ॾिसणु घुरिजे त छा पियो थिए नुक़सान कहिड़ा आहिनि जेको सिंधी माण्हू छा थो चए बलोच छा थो चए उहो बाक़ी असां स्टेट जे ख़िलाफ़ु न आहियूं असां स्टेट में रही ज़ाहिर पंहिंजा हक़ वठणु चाहियूं था उते पंहिंजी तरक़ी करणु चाहियूं था डेवलप करणु चाहियूं था जेको तमामु असां लाइ लाज़मी आहे न त असां पुठियां ऐं पीपल्स पार्टी जो रोल तमामु अहम आहे उहो 40 सालनि खां हुकूमत करे पई उन्हनि खे अॻियां वधणो पवंदो इन खां सवाइ को चारो आहे अच्छा मसूर साहिबु असां टाइम बि घटि आहे ॾींहुं
पहिरें में ॿुधायोसीं त अॼु जे शागिर्दनि जे लाइ जीअं साईं चयो त हिकिड़ो माना माहौल आहे उन्हनि खे जेकॾहिं उहो मुतहिद थियनि ऐं तनज़ीम साज़ी कीअं कबी आहे सीनियर्स खां सिखनि त हू पंहिंजो हिकिड़ो रोल प्ले करे सघंदा हिकिड़ी बहितर समाज ठाहिण में त अव्हां उन्हनि खे छा सजेस्ट कंदा जेके बि पोलिटिकल पार्टीज़ आहिनि उहे कोशिशि कनि जेको पाण में मिली कमु कनि हिक ॿिए जा हिक ॿिए खे लिहाज़ हक़ हिक ॿिए जा ॾिसनि त किथे मां हुनखे कोन थो हुनजा हक़ त कोन थो मारियां ज़बरदस्ती कोन पंहिंजे सियासत जे ज़ोर में ईअं न जो ॿधी थियणु घुरिजे छाकाणि हुकूमत जंहिं तरीक़े सां एस्टेब्लिशमेंट डिवाइड एंड रूल कयो आहे उनजो तदारक थियणु घुरिजे न त कमु न हलंदो सिंध में अकेलियूं फोर्सिस अकेला शागिर्द न करे सघंदा सभिनी खे इतिहादु करिणो पवंदो जेके बि ग्रुप आहिनि ऐं जेके मुख़्तलिफ़ ॿोलियूं ॻाइण वारा बि ॻाल्हाइण वारा बि जेके अचनि था अचनि बसि मक़सदु आहे इहो गॾियल तौर ते एफर्ट करिणो आहे सिंध जो इंटेलेक्चुअल अदीब शाइर आलिम लेखक सियासतदान जेकॾहिं गॾिजी पवंदो त सिंध कॾहिं ॾुखियो ॾींहुं न थींदी ऐं मां हिकिड़ी ॿी ॻाल्हि सिंध एॾी अमीर अथव मां सां केतिरनि माण्हुनि ख़बर वॾो किताबु लिखियो आहे ऑक्सफोर्ड एॾा पैसा आहिनि एॾो एॾो तेल आहे एॾो पाणी एॾो जबल जिप्सम मतिलबु यू नेम इट सिंध में उनखे मैनेज कयो सिंध तरक़ी कयो सिंध यूरोप जो हिकिड़ो हिसो नंढो मुल्क थी सघे थी मुंहिंजो इहो अथव राय तमामु घणी महिरबानी प्रोफेसर एजाज़ मन कुरेश साहब मसूद नारायण साहिब अव्हांजी बि तमामु घणी महिरबानी अॼु जे हिकिड़े मसरूफ़ियत वारे ॾींहं मां अव्हां थोरो टाइम असां लाइ बि कढियो नज़र ईअं ॻाल्हि उते ई शुरू कंदासीं त वसीलनि जी का खोट नाहे ऐं असां वटि करंट बि आहे जीअं असांजा सीनियर्स मञनि बि पिया त न ज़ाहिर जॻह अॼु जा नौजवान जेके उन्हनि वटि वसीला बि आहिनि ऐं अॼु जा नौजवान सॼी दुनिया सां कनेक्ट आहिनि थ्रू इंटरनेट त वसीला आहिनि खोड़ उन्हनि खे ज़ाहिर जेकॾहिं उहे अॻिते अचनि ऐं उहे जेकॾहिं अॻिते अचनि त पंहिंजे हक़नि जे लाइ ऐं जेकॾहिं उन्हनि खे हक़ मिलंदा माण्हू ख़ुशहाल हूंदा त मुल्क ख़ुशहाल थींदो असांजो बि नज़रियो इहो ई आहे सो किथे बि कंहिंखे जॾहिं बि करे औरतुनि जे गॾिजण जी ॻाल्हि थिए थी शागिर्दनि जे गॾिजण जी ॻाल्हि थिए थी त अलाए छो कंहिंखे लॻे थो त मतिलबु हीअ ॼण त असांजे ख़िलाफ़ु था गॾिजनि हू पंहिंजे हक़नि जे लाइ था गॾिजनि उन्हनि खे हक़ मिलंदा त हीउ मुल्क ज़ाहिर आहे तरक़ी कंदो सो असां वटि बि टाइम घटि आहे सो असांखे बि ॾींदा इजाज़त ऐं ईंदड़ ॾींहनि में बि असांजी कोशिशि रहंदी त असां पंहिंजा जेके सीनियर्स आहिनि ऐं मुख़्तलिफ़ फील्ड में प्रोफेसर साहिब जी बि डिघी हिकिड़ी फील्ड आहे इकोनॉमी वारो अव्हांजो किताबु आहे या साईं जन जी बि सो उन्हनि खे ईंदड़ ॾींहनि में बि असां ज़हमत ॾींदासीं उन्हनि खां सिखंदासीं अव्हां बि ज़रूरु ॿुधंदा कुझु सिखंदा ॾींदा अॼु प्रोग्राम मां इजाज़त अलाए निगेबान।